अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आई होप यू आर गोइंग ऑन हेल्दी एंड वेल्दी लाइफ। सबसे पहले मैं आपका थैंक्स कहूँगी बिकॉज़ आपने मुझे और मेरे चैनल को बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट किया। आपकी इसी अप्रिसिएशन की वजह से मैं आपके साथ बहुत मज़ेदार रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, लावा ब्राउनी। प्लीज़ मेरी रेसिपी को आखिरी तक देखिएगा कि मैंने इसको विदाउट चॉकलेट कैसे रेडी किया है और इसके अंदर विदाउट चॉकलेट कैसे लावा बनाऊँगी। तो सबसे पहले व्यूअर्स, मैं आपको अपने चैनल फूड एक्सप्लोरर में वेलकम करती हूँ। व्यूअर्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन का बटन शो हो रहा है उस पर क्लिक करें। ये फ्री है ताकि हर न्यू आने वाली रेसिपी फौरी तौर पे आपको मिल सके। थैंक यू। आइए रेसिपी की तरफ चलते हैं। 1 कप मक्खन लिया, जिसको मैं विस्कर की मदद से अच्छे से बीट करूँगी। नाउ ऐड हाफ कप शुगर या आइसिंग पाउडर। अब इसको भी अच्छे से मिक्स करेंगे। 1 कप ब्राउन शुगर, नाउ व्यूअर्स 4 अंडे लेंगे, इसको 1 बाय 1 करके इसमें ऐड करेंगे। व्यूअर्स, इस पेस्ट को आपने अच्छे से बीट करना है जब तक ये पेस्ट हमारा क्रीमी ना बन जाए। ये क्रीमी बन चुका है। नाउ ऐड 1.5 कप मैदा। अब मैं मैदे को थोड़ा थोड़ा करके छान लूंगी। नाउ ऐड 1 टीस्पून बेकिंग पाउडर, 2 पिंच बेकिंग सोडा, 1 पिंच सॉल्ट यानी कि नमक। अब इसको अच्छे से स्ट्रेनर की मदद से छान लेंगे। नो व्यूअर्स, अब मैं थोड़ा सा मैदे की मिकदार को लिक्विड पेस्ट में ऐड करूंगी और इसे सॉफ्ट हाथों के साथ हम मिक्स करेंगे। स्पैचुलर को या अपने जिस स्पून की मदद से आप इसे मिक्स करेंगे बहुत स्लो एंड बहुत आपने सॉफ्ट हाथों के साथ इसको मिक्स करना है, जैसा कि मैं आपको करके दिखा रही हूँ। नाउ ऐड 1 कप कोको पाउडर। इसको भी स्ट्रेनर की मदद से आपने ऐसे ही छान लेना है। अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। नाउ व्यूअर्स, ब्राउनी का थिन सा पेस्ट रेडी हो चुका है। बिल्कुल ऐसे ही आपने भी रेडी करना है। अब मैंने मोल्ड लिया। अब मोल्ड को ऑयल ब्रश की मदद से ग्रीस करूंगी। इसमें बटर पेपर पुट कर चुकी हूँ। अब मैं इसमें ब्राउनी का पेस्ट शिफ्ट कर रही हूँ। इसको हल्का सा टैप करेंगे। पैन को मैं ऑलरेडी 10 मिनट तक प्रीहीट कर चुकी हूँ। अब मैं इसमें मोल्ड शिफ्ट कर रही हूँ और इसे तकरीबन 30 मिनट तक हम बेक होने के लिए छोड़ देंगे लो फ्लेम। आप इसे ओवन में भी रेडी कर सकते हैं। ओवन को सबसे पहले 180 सेल्सियस पे 5 मिनट तक आपने प्रीहीट करना है, फिर 120 सेल्सियस पे इसे 20 मिनट तक बेक होने के लिए आपने छोड़ देना है। नाउ व्यूअर्स, कितना ज़बरदस्त सा लावा बाहर निकल रहा है। व्यूअर्स, कितनी झटपट सी लावा ब्राउनी रेडी हो चुकी है। मेरा वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें, फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, थम्स अप करें। थैंक यू।